Rocks are erupt through the Earth's surface. Major volcanoes के अंदर बहुत ज़्यादा एक टाइम के बाद लावा गैस बाहर निकलते हैं, उस प्रोसेस को वोल्केनो eruption कुछ वोल्केनो फटते हैं, कुछ वोल्केनो बहुत जल्दी फट जाते हैं। बेटे तो वीडियो बना लो नहीं बच्चे भी बना लो। अकमल कहाँ है? अकमल पता नहीं कहाँ आया ही नहीं बनाया। बहुत बढ़िया।